हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। ये हमारा VRF का तुशिबा का ये एक 20 HP का आउटडोर, ये एक 20 HP का आउटडोर। इसमें हमें नाइट्रोजन प्रेशर होल्ड करके गए थे 600 है। अभी देख रहे इसका, अभी देखो सही 600 है। ये होल्ड करके तकरीबन हमें 10-12 दिन हो गया। अभी ये कमीशनिंग को रेडी है एसी। इसमें पूरे 15 इंडोर्स लगे। इंशाल्लाह मैं तुमको थोड़ा वीडियोस में बताऊंगा इंशाल्लाह।